छोड़िएगा। देखिए सर, पहले से तो रिलीफ है, लग रहा है कि अब शेप में आ गया। बाल बांधने में ये खिंचाता था और बहुत दर्द हो रहा था, अभी तो 70 to 80%। 70 to 80%। जरूर है और कायरो जरूर कराए, उससे बहुत रिलीफ मिलेगा। क्या हो रहा है अभी आपको? यहाँ से लेके यहाँ तक दर्द है और यहाँ से यहाँ तक दर्द है, पर में भी दर्द है इस साइड में। अच्छा, कब से है वो? तो होते रहता है। होते रहता है। हाँ, और हम बहुत टाइम पहले गिर गए थे पैर, तो पैर में टिल्ट हो गया था, तो इसका यहाँ से लेके यहाँ तक दर्द है अभी भी ये। दर्द? हाँ। अच्छा ठीक है, अभी हम देखते हैं। ठीक है, ट्रीटमेंट क्या होता है। अच्छा लग रहा है कि वन साइडेड हो गया। एक सेकंड इधर खड़ा हो जाइए। हंस सकती हो तुम। राइट साइड झुका सा लगता है ना? ये वाला ना, ये तो मैं बचपन से ही टेढ़ा। हाँ, ये पूरा सीधा करो हाथ, इतना ही होता है। अच्छा ठीक है। और एक पूरा एकदम ये BMJ, ये यहाँ से दर्द है ना आपका? हाँ ये वाला, हाँ ये वाला जा, ये सिर में जा रहा है ना, हेडेक टाइप का। हाँ इधर भी हाँ हाँ, ये नर्व्स दब रहा है आपका। ठीक है, यहाँ से C6 और 5 के बीच में ना आपका नर्व्स दब रहा है। और देखिए ये वाला नस दब रहा है यहाँ से, इसीलिए आपका जो रेडिएटर पेन जा रहा है हाथ में। इसमें हम क्या होता है, लॉन्ग टाइम आप मोबाइल चला रहे हो या फिर ज़्यादा टाइम तक पढ़ रहे हो, हाँ झुनझुनी रहेगा। ऐसे कान में आपका कमर में भी प्रॉब्लम आ रहा है। L4 L5 में भी जा रहा है प्रॉब्लम आपका। और एक और चीज है, यहाँ से लेके यहाँ झनझनी। हाँ ये वही तो बोले हम, L4 L5 में आपका ये जो जा रहा है ना, यहाँ नस दब रहा है ना जो, इसलिए ये जा रहा है पूरा। छोड़िएगा, छोड़िएगा। लंबा सांस ली ना। ये जो है ये ठीक हो गया है यहाँ से। आप थोड़ा सा दोनों पैर मोड़ लीजिए, बस लंबा सांस लीजिएगा एक बार, छोड़िएगा। देखे ना, अब सीधा लेट, ये आप ऐसे सिर पर रखो। ठीक है, लंबा सांस लीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। स्ट्रेट सर रखो, लंबा सांस लीजिएगा, छोड़िए। ठीक, थोड़ा सा ऊपर जाओ। देखिए ये वाला पैर थोड़ा, वो अलाइनमेंट हमारा जैसे कि खड़ा रहने का, ये सब देखिए। ये वाला पैर छोटा है, ये वाला देखो तुम देखा, ये वाला छोटा है। ये छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो। पेट में गैस बनता बहुत ज्यादा। इसी बस ऊपर जाओ। करो, साइड में रखो, नीचे। कब खाए थे? थोड़ा देर पहले गुपचुप खाइए। छोड़ो, एक बार लंबा सांस लीजिएगा, छोड़िएगा। दोनों पैर एक साथ मोड़िए, मोड़िए। हाँ, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। दोनों पैर सीधा रखिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। तुम्हारा भी मानसिक का प्रॉब्लम है, हम बोले थे तुमको थोड़ा सा और भैया। छोड़िएगा, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लीजिए, छोड़िए। ब्लीडिंग नहीं है ना? थैंक गॉड। पैर तुम्हारा सीधा हो गया यशी मुबारक को। ठीक है। तुमको पेट में कुछ हल्का फील हो रहा है?
वो पकड़ कर ले रहा 2 मिनट करेगा पैदल। हाँ ये सब करवाना होता है। बस हो गया। लो छोड़ लो। वही खींच लेते। अब भी यही सोच के खुश हो रहे थे। लंबा सांस लीजिएगा, छोड़िएगा, छोड़िएगा। ठीक है। हाँ ये वाला मेरा टाइम नहीं बच पाया था। छोड़िए। हाथ से रखिए। यहाँ वाला दर्द थोड़ा कम हुआ, कम हो जाएगा। छोड़िएगा, सांस लीजिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। बस हो गया। हाँ, छोड़िएगा। हो गया। इसमें देखो, पूरा खोलिए, पूरा खोलिए। ये वाला ना, हाँ ये वाला दर्द, ये वाला नहीं है, ये वाला। हाँ हाँ थोड़ा नहीं, छोड़िएगा। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। ओ मम्मी बहुत अच्छा आ गया पूरा। यहाँ का दर्द कम हुआ, है अभी थोड़ा। थोड़ा है। लो छोड़ो। देखिए ये जो है ना, देखिए चल के कैसा लग रहा है? पहले से तो रिलीफ है। रिलीफ है। ये गर्दन का देखो, ठीक है। बस मेरे को थोड़ा सा इधर पेन इधर बचा बचा है। हुआ, और कमर वाला हाँ कमर ठीक है। ऐसे घुमा के देख लो, ठीक लग रहा है? ये भी ठीक हो जाएगा। लग रहा है कि अब शेप में आ गया है ना? अभी क्या बता रहे थे, बाल भी बांधने? बाल बांधने में ये खिंचाता था और बहुत दर्द हो रहा था। अभी तो ऐसा कुछ नहीं। दोनों बस हाथ उठा के देखिए, देखिए कितना उठ रहा है पहले वाला और अभी में कितना अंतर है। देखिए ये पूरा, देखिए उठ रहा हाथ, है ना? पहले तो कम उठ रहा था, है ना? हाँ कितना परसेंट आराम है अभी आपको? 70 to 80%। 70 to 80%। आपके जैसा जिनको प्रॉब्लम, उनको क्या कहेंगे आप? यहाँ जरूर आए, यहाँ जरूर आए और कायरो जरूर कराए, उससे बहुत रिलीफ मिलेगा। विदाउट